हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हो आप लोग? आई होप तो सारे लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मेरी आवाज़ ऐसी लग रही है, थोड़ा तबीयत ठीक नहीं है, बीमार है। आज एक सप्ताह हो गया, ये सर्दी खांसी ना जाने का नाम ही नहीं ले रहा था बिल्कुल। तो आज सुबह ही डॉक्टर से दिखा के आई हूँ। डॉक्टर ने दवा दिया है 1 हफ्ते का। और बच्चे यदि घर पे हो तो जान ही रहे हो, और परेशान करते हैं। फिर थोड़ा बीमार हो जाइए तो और भी परेशान करते हैं। पता नहीं मौसम ऐसा क्यों है। हर किसी को हर किसी को सुनने को मिल रहा है कि बुखार है, तबीयत खराब है, तो सर्दी खांसी है। क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान, सबके साथ वही प्रॉब्लम हो रही है। तो मुझे भी 1 हफ्ते से सर्दी खांसी था और वीकनेस जैसा महसूस हो रहा था। सर्दी खांसी के कारण क्या हो रहा था ना कि बॉडी पेन बहुत हो रहा था। तो आज फाइनली डॉक्टर को दिखा के आए हैं। वैसे दवा ले रहे थे तो दवा से कुछ राहत नहीं हो रहा था, तो फिर डॉक्टर को दिखा के आए हैं। और सर्दी के कारण बड़े अजीब सा मन लगता है कुछ अच्छा सा खाए। तो बना रहे हैं दलिया चढ़ाए हुए हैं, दलिया बना रहे हैं। अभी हमारी हेल्पर भी आई थी, भी सारा घर का काम झाड़ू पोछा करके गई है। और आपको एक चीज़ दिखाते कि मेरा बेटा क्या बदमाशी कर रहा है। क्या कर रहा है बेटा? कहाँ से मिला तुमको मोबाइल? चलो मोबाइल बंद करो, चलो जल्दी बंद कर मोबाइल। देखिए फ्रेंड, इसका ये चलेगा, मोबाइल भी चलेगा, साथ में देखिए टीवी भी चलेगा, और इसको मोबाइल भी देखना है। अकल देखिए ये क्या लेके आया है। क्या है ये बेटू? हाउस है। यही चल रहा है इसका छुट्टी में। मोबाइल चल रहा है, टीवी चल रहा है। मेरा हाउस है, मेरा मामा से दिला दिया। बेबी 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 मामी मामी हमकी ट्रेन उड़ाती है, सीढ़ी को चलाती है, जरा टोल के जा लो, ऐसे टोले जा लो। बोल दिया।